ये शायरी आपके लिए है। किसी भी रिश्ते में एतमाद होना ज़रूरी है। अगर ना हो तो मामूली सी गलती भी रिश्ते की जड़ें तक हिला देती हैं। और रूह निकल की इब्तिदा पाँव से होती है ताकि इंसान भाग ना सके, और इंतहा आँखों पे ताकि वो अपनी बेबसी देख सके। अल्लाह हमें सख्त मौत से बचाए। और फिर शेयर करने का मज़ा ही तब आता है जब मैसेज सेंड होते ही सीन और टाइपिंग शुरू हो जाए।